हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ ए स्वागमारे। तो आज की इस वीडियो में, जैसे कि मैंने आपको प्रोमो वीडियो में बताया था कि 1 फरवरी से MSBT ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए कुछ MCQs मैं यहां पे अपलोड करने वाला हूं, तो उस सीरीज़ का पहला वीडियो है। इसमें हमने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल सब्जेक्ट जो कि थर्ड सेमेस्टर में है, उसका जो यूनिट नंबर 1 है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, उसके ऊपर कुछ 30+ MCQs यहाँ पर मैंने डिस्कस किया है। तो MCQ शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि कुछ की पॉइंट जो कि सिलेबस में है, ये आपको पता होना चाहिए कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया, उसकी डेफिनेशन, उसका यूनिट क्या है, उसके बाद रेडियस ऑफ गायरेशन। तो पहले हम देख लेते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। मोमेंट ऑफ इनर्शिया उसकी अगर हम डेफिनेशन देख लेते हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज नथिंग बट द अल्जेब्रिक सम ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ एरिया एंड द स्क्वेयर ऑफ इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस इज कॉल्ड एज मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जनरली द मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डिनोटेड बाई द लेटर ए। ओके, सो एज पर द डेफिनेशन इट इज द अल्जेब्रिक सम ऑफ एंड द प्रोडक्ट ऑफ एरिया एंड स्क्वेयर ऑफ द डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस। ओके, सो दिस इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया एंड यूनिट फॉर द मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज mm^4 और इट इज cm^4 और m^4। ओके, देन नेक्स्ट पॉइंट इज रेडियस ऑफ गायरेशन। वन मोर पॉइंट, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज ऑल्सो नोन एज सेकंड मोमेंट ऑफ एरिया। ओके, यू ऑल्सो रिमेंबर दिस। देन रेडियस ऑफ गायरेशन, रेडियस ऑफ गायरेशन जनरली दिस इज डिनोटेड बाई लेटर के। सो वी कैन डिफाइन दिस रेडियस ऑफ गायरेशन एज इट इज डिफाइंड एज द डिस्टेंस एट विच द एरिया ए इज सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड टू गिव द सेम मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ओके, सो हियर इट इज k square is equal to I upon A, or we can write this as a k is equal to under root of I upon A. Okay, here it is, I is nothing but moment of inertia and A is the area. Okay, so remember this formula. Now next point is parallel axis theorem. There is one equation, IAB is equal to IXX plus AH square. Okay, if you see the statement of the parallel axis theorem, the moment of inertia of a plane section about any axis is equal to means moment of inertia about this any axis AB is equal to the moment of inertia of a plane section about parallel axis passing through its centroid or center of gravity, that is IXX plus the product of area and the square of perpendicular distance between the two axes. Okay, so this is the statement for the parallel axis theorem, right? Then next is perpendicular axis theorem. For perpendicular axis theorem, there is equation IZZ is equal to IXX plus IYY. Okay, so if you see the statement of the perpendicular axis theorem, this perpendicular axis theorem is also known as polar axis theorem. Okay, remember this also statement. It states that the moment of inertia of a plane section about an axis perpendicular to the figure and passing through the centroid is equal to the sum of moment of inertia of the plane figure about two mutually perpendicular axes passing through the center of gravity or centroid. Right, so suppose three axes are there, IXX, IYY and IZZ. Suppose this is Z axis, this is Y axis and this is X axis. So moment of inertia about this ZZ axis is equal to the summation of the moment of inertia of these two axes. So this is the perpendicular axis theorem. Then next point is moment of inertia of some basic shape. Basic shapes in the sense a square, rectangle, circle, semicircle or hollow circle. Okay, so some basic shapes are there. Moment of inertia of these basic shapes you must know to solve the MCQs. Okay, so here I have shown some basic shapes. तो चलो शुरू करते हैं MCQs. MCQs number 1 है moment of inertia is the options है second moment of area, second moment of mass, second moment of force and option D is all of these. तो जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था कि moment of inertia is also known as second moment of area और उसको second moment of mass भी बोला जाता है, second moment of force भी बोला जाता है. तो इसका आंसर क्या होना चाहिए फिर, all of these. करेक्ट आंसर इज ऑल ऑफ दीज. इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 2 इज द एक्सिस अबाउट विच मोमेंट ऑफ एरिया इज नोन एज. ओके, द एक्सिस अबाउट विच मोमेंट ऑफ एरिया और मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज टेकन इज नोन एज ऑप्शन 1. ऑप्शन ए इज
एक्सिस ऑफ एरिया, एक्सिस ऑफ मोमेंट, एक्सिस ऑफ रेफरेंस और एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो इसमें से करेक्ट आंसर होना चाहिए एक्सिस ऑफ रेफरेंस। वाई? क्योंकि समझो यहाँ पे एक क्रॉस सेक्शन है, इसका समझो एक्स एक्स एक्सिस यहाँ पे, ओके एक्स एक्स एक्सिस, एंड वी आर कैलकुलेटिंग द मोमेंट ऑफ इनर्शिया और वी आर फाइंडिंग आउट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट दिस एक्सिस, सो वी कैन से दिस एक्सिस एज अ रेफरेंस एक्सिस और एक्सिस ऑफ रेफरेंस। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फिर? एक्सिस ऑफ रेफरेंस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। अ बीम इज अ मेंबर विच ऑलवेज टेक्स डैश लोड्स टू इट्स एक्सिस। ओके, बीम इज नथिंग बट वन लॉन्गर बार। ओके, जनरली बीम इज सब्जेक्टेड टू अ परपेंडिकुलर लोड। ओके, वर्टिकल टाइप ऑफ लोड इज देयर एंड व्हाट इज आस्क्ड इन द क्वेश्चन? सपोज दिस इज एक्सिस, अ बीम इज मेंबर विच ऑलवेज टेक डैश टाइप ऑफ लोड to its axis. Okay, this is the axis, x x axis, and it is subjected to vertical type of load. तो इसके ऊपर किस टाइप का लोड आना चाहिए? यहाँ पे परपेंडिकुलर। ओके, ऑप्शन क्या है? पैरेलल एंड परपेंडिकुलर, पैरेलल, परपेंडिकुलर एंड नन ऑफ दिस। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? परपेंडिकुलर, बिकॉज दिस इज एक्सिस एंड दिस लोड इज एक्टिंग परपेंडिकुलर। ओके, सो करेक्ट ऑप्शन इज परपेंडिकुलर। देन क्वेश्चन नंबर 3 इज, क्वेश्चन नंबर 4 इज, कॉलम में फेल ड्यू टू ट्विस्टिंग, बकलिंग, टेंशन एंड शेयरिंग, राइट? तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होता है, क्या होगा यहाँ पे? कॉलम मतलब क्या होता है कि एक वर्टिकल ऐसा बार रहेगा, जनरली इट इज सब्जेक्टेड टू कंप्रेसिव टाइप ऑफ लोड, जनरली इट इज सब्जेक्टेड टू कंप्रेसिव टाइप ऑफ लोड। तो कंप्रेसिव टाइप ऑफ लोड की वजह से उसका क्या होना चाहिए? ट्विस्टिंग होगा क्या? नो, ट्विस्टिंग इज नॉट पॉसिबल। टेंशन इज ऑल्सो नॉट पॉसिबल बिकॉज इट इज सब्जेक्टेड टू कंप्रेसिव टाइप ऑफ लोड। शेयरिंग भी नहीं होना चाहिए वहाँ पे। और जो करेक्ट आंसर है उसका बकलिंग। ओके, क्योंकि वहाँ पे बेंडिंग और बकलिंग हो सकता है, राइट? सो कॉलम में फेल ड्यू टू बकलिंग, सो करेक्ट आंसर इज बकलिंग। देन उसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, पॉइंट वेयर द टोटल वॉल्यूम ऑफ द बॉडी इज एज्यूम्ड टू बी कॉन्सेंट्रेटेड इज नोन एज। ऑप्शन है सेंटर ऑफ एरिया, सेंट्रॉइड ऑफ वॉल्यूम, सेंट्रॉइड ऑफ मास, ऑल ऑफ द मेंशन्ड। तो इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए सेंट्रॉइड ऑफ वॉल्यूम। ओके, वेयर द टोटल वॉल्यूम ऑफ द बॉडी इज अज्यूम्ड टू बी कॉन्सेंट्रेटेड, सो दिस इज सेंट्रॉइड ऑफ वॉल्यूम। करेक्ट आंसर इज सेंट्रॉइड ऑफ वॉल्यूम। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो यहाँ पे आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया की डेफिनेशन पता होना चाहिए। मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज नथिंग बट इट इज द प्रोडक्ट ऑफ एरिया एंड द परपेंडिकुलर स्क्वायर ऑफ द परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो यहाँ पे अगर हम देख लेते तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? ए होगा क्या? नहीं, एम एल स्क्वायर नहीं होना चाहिए, मास एरिया इनटू लेंथ, तो ए भी नहीं होना चाहिए, एरिया इनटू डिस्टेंस स्क्वायर, सो दिस वुड बी द करेक्ट आंसर, और ए तो रॉन्ग ही होगा। ठीक है, तो करेक्ट आंसर इज ए आर स्क्वायर। ओके, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ सर्कुलर सेक्शन अबाउट इट्स डायमीटर इज। ओके, तो सर्कुलर क्रॉस सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तब सर्कुलर क्रॉस सेक्शन होगा उसका जो डायमीटर है वर्टिकल होगा या हॉरिजॉन्टल डायमीटर होगा, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होना चाहिए? पाई बाय डी, डी क्यूब 16, दिस इज रॉन्ग। ए भी नहीं होना चाहिए, पाई बाय डी क्यूब 32, तो इसका आंसर करेक्ट आंसर जो है ए है, पाई बाय पाई डी रेस टू 4/64। ओके, सो दिस इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, द सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ हेमिस्फीयर लाइज एट अ डिस्टेंस ऑफ डैश फ्रॉम इट्स बेस मेजर्ड अलोंग द वर्टिकल रेडियस। ओके, तो हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर यानी सेमी सर्कुलर शेप वहाँ पे होगा। तो यहाँ पे क्या पूछा है, द सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ हेमिस्फीयर लाइज एट अ डिस्टेंस डैश फ्रॉम द बेस। ओके, तो बेस मतलब यहाँ से सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है सी जी और जी, उसका डिस्टेंस कितना होता है बेस से? तो ए डिस्टेंस जो होता है वो 4r/3π या फिर 8r/3π। तो उसमें से जो करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर इज दिस वन, 4r/3π। सो रिमेंबर दिस, तो करेक्ट आंसर इज 4r/3π। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 9,
The moment of inertia of a triangular section of base B and height h about an axis passing through its center of gravity and parallel to the base. ओके, तो ट्रायंगुलर सेक्शन के बारे में यहाँ पे पूछा गया है. मोमेंट ऑफ इनर्शिया पासिंग थ्रू इट सेंटर ऑफ ग्रेविटी, मतलब जो ट्रायंगल होगा, ट्रायंगल के सीजी से जो पास होने वाला एक्सिस है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होना चाहिए. तो यहाँ पे अगर हम देख लेते तो ए आंसर तो नहीं होना चाहिए, बी एच क्यूब बाय फोर. बी एच क्यूब बाय एट इज ऑल्सो नॉट करेक्ट आंसर. Then this is also not correct answer. So correct answer is this one. Okay, BH cube by 36 for the triangular section. What is this question? Center of gravity, right? Center of gravity passing axis passing through the center of gravity. मतलब यहाँ पे ये यहाँ कहीं पे उसका CG होगा, तो यहाँ पे जो एक्सिस जा रहा है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होना चाहिए? BH cube by 36. B in the sense length of this base and H is nothing but height of the triangle. Okay, so this is height and this is a base, right? So remember this. Then next question hai, question number 10. What is the formula of radius of gyration? Okay, so abhi maine aapko bataya tha ki radius of gyration kya hota hai. Radius of gyration yahan pe option dekh lete pehle. K square is equal to I upon A, K square is equal to I square upon A, K square is equal to I square upon A square, K square is equal to I upon A raised to or under root I upon A. तो मैंने आपको बताया था कि K is equal to under root of I upon A, right? So this is the formula for radius of gyration. तो यहाँ पे अगर हम देख लेते हैं तो A जो option A है, option A is correct here. If you write this k is equal to under root of I upon A, so this is similar to this one. हेलो, आशा करता हूँ कि मेरा यह प्रयास आपको अच्छा लग रहा है. अगर आप चाहते हैं कि और ऐसे वीडियो मैं आपके लिए रिकॉर्ड करूँ तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए. और अगर आप मेरे इस प्रयास से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस भी कीजिए, बिकॉज बेल से ही आपको पता चलेगा कि कोई नया वीडियो मैंने आपके लिए रिलीज किया है. धन्यवाद. तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए यहाँ पे? k स्क्वायर इज इक्वल टू i अपॉन a, राइट? उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11. व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम? तो परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम जो है उसका स्टेटमेंट मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया था, उसका जो फॉर्मूला था वो भी बताया था. तो यहाँ पे ऑप्शन देख लेते पहले. आई जेड जेड इज इक्वल टू आई एक्स एक्स माइनस आई वाई वाई. आई जेड इज इक्वल टू आई एक्स एक्स प्लस ए एच स्क्वेयर. ऑप्शन सी इज आई जेड जेड माइनस आई एक्स एक्स इज इक्वल टू आई वाई वाई एंड नन ऑफ द मेंशनड. तो मैंने आपको बताया था कि आई जेड जेड इज इक्वल टू आई जेड जेड इज इक्वल टू आई एक्स एक्स प्लस आई वाई वाई, राइट? प्लस आई वाई वाई. दिस इज द इक्वेशन फॉर द परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम. तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं दिस इज द करेक्ट आंसर. आई जेड जेड माइनस आई एक्स एक्स इज इक्वल टू आई वाई वाई, बिकॉज वी कैन राइट दिस इक्वेशन इन टू दिस फॉर्म. ओके, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए फिर? ऑप्शन सी. ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12. क्वेश्चन नंबर 12 इज व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस. ओके, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम का भी फॉर्मूला मैंने बताया था. यहाँ पे ऑप्शन देख लेते पहले. ऑप्शन ए इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट ए बी इज इक्वल टू आई जी प्लस ए एच. ओके, तो ए आंसर नहीं होना चाहिए. उसके बाद ऑप्शन बी इज इट इज समथिंग लाइक द इक्वेशन आई टोल्ड अर्लियर. आई ए बी इज इक्वल टू आई ए बी इज इक्वल टू आई एक्स एक्स प्लस ए एच स्क्वेयर, राइट? सो हियर इट इज सेम इक्वेशन इज हियर इंस्टेड ऑफ दिस आई एक्स एक्स. आई एक्स एक्स इन द सेंस मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट द सेंट्रॉइडल एक्सिस. ओके, सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी, राइट? So the correct answer is option B. If you want to see the statement here, you can read this. The theorem of parallel axis. The theorem of parallel axis states that if the moment of inertia of a plane area about an axis in the plane of area through the centroid
center of gravity of the plane area is be represented by ig, then the moment of inertia of the given plane area about a parallel axis AB in the plane of area at a distance of h from the CG is given by the formula IAB is equal to ig plus ah square. Okay, ig or ixx, okay? Same meaning. So yahan pe correct answer kya hoga fir? Option B, right? Then question number 13 is, what is the unit of radius of gyration? Radius of gyration ka unit aapko pata hai. Yahan pe a answer correct hai. Option C is also option A is wrong, option C is also wrong, option D is also wrong. So correct answer is B, because radius, unit of radius of gyration is meter or centimeter. Okay, so yahan pe correct answer hai meter. The radius of gyration of a body about an axis is the distance. Okay, distance generally hum isme measure karte hain, to uska unit kya hota hai distance ka, meter centimeter. Okay, so that its square multiplied by the area gives moment of inertia, moment of inertia of area about the given axis. Okay, so correct answer hai option B. Then next is question number 14. What will be the radius of gyration of a circular plate of diameter 10 cm? So yahan pe kya diya hai, ek circular disc hai, circular plate hai, uska diameter, okay, uska diameter kitna hai 10 cm, uska hame radius of gyration find out karna hai. To radius of gyration find out karne ke liye formula kya hota hai, k is equal to under root I upon a, right? So isko agar hum use karte hai, k is equal to under root of I upon a. तो इसका अगर हम पहले moment of inertia calculate करते हैं of the circular plate, उसके बाद उसका area, तो हम calculate करने के बाद हमें answer मिलेगा 2.5 cm. Okay, then question number 15. The point through which the whole weight of the body acts is called. Okay, तो options है यहाँ पे, internal point, center of gravity, centroid, center point. Okay, the point through which whole weight, see it, here it is. So yahan pe correct option is center of gravity. Okay, center of gravity. Next question is question number 16. Where the center of gravity of circle lies? Okay, so circle jo hota hai, circle ka center of gravity kahan pe hota hai? So iske liye answers, options hai. At its center, anywhere on its radius, anywhere on its circumference, anywhere on its diameter. So, kya hota hai? Iska answer kya hona chahiye? At its center, right? Center of gravity of the circle lies at its center. So correct answer kya hoga fir? At its center. Uske baad, next question hai. Question number 17. What is the moment of inertia of a rectangular section about an horizontal axis to center of gravity? ओके, तो यहाँ पे रेक्टेंगुलर सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या है, ये पूछा है. तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं, सपोज दिस इज रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन, इफ वी कंसीडर दिस एज अ बी, बी इन द सेंस विड्थ, एंड दिस इज अ डेप्थ. ओके, एंड व्हाट इज आस्क्ड, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द रेक्टेंगुलर सेक्शन अबाउट एंड हॉरिजॉन्टल एक्सिस. हॉरिजॉन्टल एक्सिस इज सपोज हियर इट इज एक्स एक्स, तो about this, what will be the moment of inertia. So from these options, BD cube by 6, a answer to wrong hona chahiye, BD square by 12, a b answer wrong hai, option C is also wrong. So correct answer is BD cube by 12. Okay, if instead of this, suppose moment of inertia about yy axis agar pucha jata, to yahan pe जो आंसर होता आपका वो होता db³ by 12. ओके, इफ इट इज आस्क्ड लाइक दिस मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट द वाई वाई एक्सिस, ओके, तो उसका आंसर क्या होना चाहिए फिर, तो यहाँ पे क्या है फिर, एक्स एक्स एक्सिस, उसका आंसर होगा db³ by 12, राइट. देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज, what is the moment of inertia of a triangular section about the base? Okay, any triangular section hai, triangular section uske base se, base in the sense this, sorry, this line. Okay,
उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होना चाहिए, bh² / 12, bh³ / 12, ऑप्शन सी इज bh³ / 6 और bh² / 6, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। ओके, करेक्ट आंसर इज bh³ / 12, राइट। सपोज दिस इज बेस, तो अलोंग दिस एक्सिस मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द ट्रायंगुलर सेक्शन इज bh³ / 12। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट विल बी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ सर्कल इन सेंटीमीटर स्क्वायर ऑफ डायमीटर 10 सेंटीमीटर। ओके, तो 10 सेंटीमीटर डायमीटर वाला सर्कल है, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होना चाहिए। ओके, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया फॉर द सर्कल इज फॉर्मूला फॉर दैट इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ सर्कल इज गिवन बाय पाई डी रेस टू 4/64। ओके, इफ यू पुट दिस वैल्यू डी इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर, देन यू कैन गेट दिस वैल्यू एज अ 491.07 सेंटीमीटर स्क्वेयर। ओके, तो दिस इज द यूनिट फॉर द मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और यहाँ पे आंसर क्या होगा फिर 491.07। तो यहाँ पे क्लोज आंसर कौन सा है, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 20, व्हाट विल बी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द गिवन रेक्टेंगुलर सेक्शन अबाउट एन हॉरिजॉन्टल एक्सिस थ्रू सेंटर ऑफ ग्रेविटी। तो यहाँ पे क्या दिया है, एक रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन दिया है जिसकी विड्थ है 5 मिलीमीटर, 5 मिलीमीटर, एंड यहाँ पे उसकी जो डेप्थ है, डेप्थ है 10 mm। ठीक है, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें फाइंड आउट करना है। तो पहले देख लेते हैं कि ऑप्शंस क्या है यहाँ पे, 350 mm^4, 379, 416 एंड 500 mm^4। ठीक है, तो यहाँ पे हमें फार्मूला यूज करना होगा फॉर द रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो यहाँ पे bd³/12। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ रेक्टेंगुलर क्रॉस सेक्शन अबाउट एन हॉरिजॉन्टल एक्सिस थ्रू द सेंटर ऑफ ग्रेविटी, तो फॉर्मूला क्या है, bd³/12। ओके, तो व्हाट इज बी हियर, बी इज 5 मिलीमीटर एंड डी इज 10 मिलीमीटर। ओके, तो इसको अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो आंसर आ जाता है 416.67। तो इसका क्लोज आंसर क्या है यहाँ पे, ऑप्शन सी। ओके, ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। देन नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 21। ओके, व्हाट विल बी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द गिवन ट्रायंगल अबाउट द बेस। ओके, अबाउट द बेस मतलब सपोज दिस इज अ ट्रायंगल एंड दिस इज अ बेस। ओके, तो अलोंग दिस बेस वी हैव टू फाइंड आउट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो पहले यहाँ पे ऑप्शन हम देख लेते हैं, ऑप्शन आर दिस 20.33, 21.33, 24.33 एंड 22.33। तो यहाँ पे हमें फॉर्मूला यूज करना होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द ट्राइंगल अबाउट द बेस। ओके, सो व्हाट इज दैट फॉर्मूला, bh³/12। ओके, बी इन द सेंस बेस एंड एच इज नथिंग बट हाइट। तो यहाँ पे बी इज द बेस, 4 इज गिवन, देन h³, h इन द सेंस हाइट, सो 4 4 4, 4 × 4 × 4 × 4 डिवाइडेड बाय 12। सो इफ यू कैलकुलेट दिस वन यू विल गेट दिस आंसर, इट एज अ 21.33। सो करेक्ट आंसर इज बी हियर। ओके, देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 22, व्हाट विल बी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द गिवन ट्राइंगल अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू द सेंटर ऑफ ग्रेविटी एंड पैरेलल टू द बेस। ओके, तो यहाँ पे क्या पूछा है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी से जो एक्सिस जा रहा है, बराबर सेंटर ऑफ ग्रेविटी यहाँ पे होगा कहीं पे, तो वहां से जो एक्सिस जा रहा है उस अबाउट दैट वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ठीक है, तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, 6.1, 7.1, 8.1 एंड 7.56 mm^4। ओके, तो उसके लिए फॉर्मूला है bh³/36। ओके, व्हेन वी कैलकुलेट द मोमेंट ऑफ इनर्शिया फॉर द ट्रायंगुलर सेक्शन व्हेन द एक्सिस इज पासिंग फ्रॉम द सेंट्रॉइड, तो फॉर्मूला फॉर दैट इज bh³/36। ओके, सो बेस इज 4 mm एंड हाइट इज ऑल्सो 4 mm, सो इफ यू पुट दिस वैल्यू हियर, 4 × 4 × 4 × 4 / 36। ओके, सो आंसर विल बी 7.11 mm^4। ओके, सो दिस इज द करेक्ट आंसर हियर, राइट, 7.11 mm^4। हेलो, इफ यू लाइक दिस वीडियो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल, थैंक यू। नेक्स्ट क्वेश्चन इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ हॉलो सर्कुलर सेक्शन एज शोन इन फिगर अबाउट एक्स एक्स एक्सिस।
Okay, so what is given? Here it is, hollow cross section is there. This is horizontal axis xx and this is y by vertical axis. Okay, inner circle diameter is small d and outer circle diameter is capital D. Okay, so we are going to find out the moment of inertia of this hollow circular cross section. Okay, so formula used for this, really these are the options. So usme se hame correct find out karna hai, correct option find out karna hai for the hollow circular cross section. Okay, so here it is, correct answer is pi in bracket d raised to 4 minus small d raised to 4 by 64. Okay, so this is the correct answer, right? Similar to this for circular cross section. Okay, circular cross section ke liye kya hota hai, pi by 64 d raised to 4, right? If it is a circle or circular cross section, but here it is, this is a hollow circular cross section. So formula for calculating the moment of inertia is pi d raised to 4 minus d raised to 4 divided by 64. Okay, so this is the correct answer. Then question number 24 is moment of inertia of a hollow circular section as shown in figure about an axis perpendicular to the section is dash than that about xx axis. मतलब xx axis और yy axis, इसका अगर हम क्या moment of inertia calculate करते हैं उसमें क्या relation बनता है. So here it is, correct answer is 2 times. Okay, moment of inertia of a hollow circular section about an axis perpendicular to the section is 2 times. Okay, 2 times than that about the xx axis. So correct answer here it is 2 times. Okay, then next is question number 25. Moment of inertia of a circular cross section as shown in figure about an axis perpendicular to the section is. Okay, so moment of inertia for the circular cross section. यहाँ पे करेक्ट आंसर है पाई डी रेस टू 4 बाय 32. ओके, सर्कुलर सेक्शन अबाउट परपेंडिकुलर एक्सिस, राइट? सो व्हाट इज दैट परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम? आई जेड जेड इज इक्वल टू आई एक्स एक्स प्लस आई वाई वाई, राइट? आई एक्स एक्स प्लस आई वाई वाई. Okay, this formula is used here to find out this formula, this equation. Okay, then next question is question number 26. The radius of gyration is the distance where the whole mass or area of body is assumed to be concentrated. Okay, the correct answer is correct or incorrect? Okay, so this statement is correct. The next question is, determine the moment of inertia of a triangular section having base 5 cm and 6 cm height about the base. Triangular section is there, its base is 5 cm and height is 6 cm. Okay, height is 6 cm and find out the moment of inertia about its base. Okay, about its base means about this line AB. Okay, so what is that? To calculate this, we use formula S BH cube by 12. Okay, BH cube by 12. This formula is used to calculate the moment of inertia of the triangle about the base. Okay, BH cube by 12. By using this formula, we can calculate the answer here. So B is nothing but this length of the base. Here it is 5 cm. Okay. And height is 6 cm. Okay, but if we put all these value here, we'll get the answer as a 9 into 10 to the power of 3 mm raised to 4. So the correct answer is D. Okay, option D is correct answer. Then question number 28. A circular disc has a moment of inertia about its any tangent is 6.83 into 10 to the power 5 mm raised to 4. Find the diameter of the disc. Okay, means what is given? A circle is there. Okay, circle is there and one tangent. Suppose this is a tangent for this circle, and what is asked here? Find the diameter of the disc. Now we know the moment of inertia of the given circle about this tangent. Okay,
If we use the formula to calculate the moment of inertia of the circle, then you will get the diameter. It adds a d is equal to 40 mm. Okay, so the correct answer is 40 mm. Then next question is a hollow CI pipe, cast iron pipe with external diameter 100 mm and thickness of metal 10 mm is used as a strut. Calculate the moment of inertia and radius of gyration about its axis, about its diameter. Okay, circular cross section is there, hollow CI pipe. Okay, so you can use the formula for hollow circle, and from that we can calculate the value of moment of inertia and then radius of gyration. Okay, so the correct answer here is option B. Okay, you just solve this. Then next is question number 30. This is the last question. Polar axis theorem is also known as, okay, polar axis theorem is also known as, options are parallel axis theorem, centroidal axis theorem, perpendicular axis theorem, and none of these. Okay, so as I have already told that perpendicular axis theorem is also known as polar axis theorem. So the correct answer is option C, okay, perpendicular axis theorem. Okay, so thank you friends for watching this video. If you like this video, like, share, and subscribe. Thank you once again.